ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये है खांसी की शरबत, जो कि 1906 से पहले और एफडीए से पहले अमेरिका में बिका करती थी। जरा गौर से देखिए इसके इंग्रेडिएंट्स में है क्या क्या। सबसे पहले लिखा है अल्कोहल यानी शराब पाई जाती है इस खांसी के शरबत में। शराब के साथ साथ इस खांसी के शरबत में कैनबिस इंडिका यानी मैरिजुआना यानी वीड भी पाई जाती थी। इसके साथ साथ बेहोश करने वाली केमिकल क्लोरोफॉर्म और मॉर्फिन भी पाई जाती थी, सिर्फ और सिर्फ खांसी के मर्ज को दूर करने के लिए। यानी ये शरबत आपकी खांसी दूर करे या ना करे, आपको चांद का सफर बहरहाल जरूर करा देती थी। और 1906 में एडिक्शन के बढ़ जाने से एफडीए बनती है और इन तमाम चीजों पर कंट्रोल किया जाता है।